ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭ ଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି ଯେମିତିକି ତୁମେ ସମସ୍ତେ ଜାଣିଛ ଏହା ଅଭ୍ୟାସ କ୍ଲାସ୍ ଅଟେ ଯେଉଁଥିରେ ତୁମେ ଏହି ଅଧ୍ୟାୟରେ ଯାହା ବି ସବୁ ଶିଖିଛ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିବ। ତୁମେ ଏହା ସହିତ କିଛି ନୂଆ ବିଷୟରେ ମଧ୍ୟ ଶିଖିବ। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଶେଷ କ୍ଲାସ୍ରେ କ'ଣ ଶିଖିଥିଲ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିବା। ତୁମେ କହିପାରିବ ଆମେ ଏକ୍ଜାକ୍ଟ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ। ଏକ୍ଜାକ୍ଟ ଫର୍ମୁଲା ଦ୍ୱାରା ତୁମେ ସିଲେକ୍ଟ କରିଥିବା ଟେକ୍ସଟ ଗୁଡ଼ିକ ଠିକ୍ ସେହିଭଳି କିମ୍ବା ନୁହେଁ ତାହା ଜାଣିପାରିବ। ଯଦି ତୁମେ ତାହା ମଧ୍ୟରେ କୌଣସି ଅଧିକ ସ୍ପେସ୍ ଦେଇଥିବ ତେବେ ଏହି ଫର୍ମୁଲାର ଉତ୍ତର ଫଲ୍ସ ଅର୍ଥାତ୍ ଭୁଲ ଦେଖାଇବ। କ'ଣ ତୁମେ ଜାଣିଛ ଯଦି ତୁମେ କୌଣସି ଟେକ୍ସଟର ପ୍ରଥମ ତିନୋଟି କ୍ୟାରେକ୍ଟରକୁ ଆଣିବାକୁ ଚାହିଁବ ତେବେ ତୁମେ କେଉଁ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରିବ। ଯଦି ତୁମେ କୌଣସି ଟେକ୍ସଟର ପ୍ରଥମ ତିନୋଟି କ୍ୟାରେକ୍ଟରକୁ ଆଣିବାକୁ ଚାହୁଁଛ ତେବେ ତୁମେ ଏହା କରିବା ପାଇଁ ଲେଫ୍ଟ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରିବ। ତୁମେ କହିପାରିବ ପ୍ରପର ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରାଯାଏ। ପ୍ରପର ଫର୍ମୁଲା ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ କୌଣସି ଟେକ୍ସଟକୁ ସଠିକ୍ ମାଧ୍ୟମରେ ଲେଖିପାରିବ ଅର୍ଥାତ୍ ଏହା ଲାଇନ୍ର ପ୍ରଥମ କ୍ୟାରେକ୍ଟରକୁ ବଡ଼ ଅକ୍ଷରରେ କରିଦେବ ଏବଂ ଅନ୍ୟଗୁଡ଼ିକୁ ଛୋଟ କରିଦେବ। କ'ଣ ତୁମେ ଜାଣିଛ ଆମେ ମିଡ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରୁ। ମିଡ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରି ତୁମେ ଯେକୌଣସି ଟେକ୍ସଟର ମଝିରୁ ତୁମେ ଯେଉଁ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଟେକ୍ସଟକୁ ସିଲେକ୍ଟ କରିଛ ସେଥିରୁ ତୁମେ ଯେତୋଟି କ୍ୟାରେକ୍ଟର ଚାହୁଁଛ ସେହିଗୁଡ଼ିକୁ ପାଇପାରିବ। କ'ଣ ତୁମେ ଜାଣିଛ ଫାଇଣ୍ଡ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରାଯାଏ। ଫାଇଣ୍ଡ ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ ଯେକୌଣସି ଟେକ୍ସଟ କିମ୍ବା ସିମ୍ବଲକୁ ଖୋଜିପାରିବ। କ'ଣ ତୁମେ ଜାଣିଛ ସ୍ପ୍ଲିଟ୍ ଅପସନର ବ୍ୟବହାର କାହିଁକି କରାଯାଏ। ସ୍ପ୍ଲିଟ୍ ଅପସନର ସାହାଯ୍ୟରେ ତୁମେ ତୁମର ସିଟ୍କୁ ସ୍ପ୍ଲିଟ୍ ଅର୍ଥାତ୍ ଭାଗ କରିପାରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ଅନ୍ କର ଏବଂ ସ୍ପ୍ରେଡସିଟ୍ ଫାଇଲ୍କୁ ଓପନ୍ କର। ଆସ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖିବା ତୁମେ ଆଜି କ'ଣ ଶିଖିବ ଏବଂ ତୁମେ କ'ଣ ଅଭ୍ୟାସ କରିବ। ତୁମେ ପ୍ରଥମେ ଗୋଟିଏ ଟେବୁଲ ତିଆରି କରିବ ଏବଂ ତାପରେ ତୁମେ ଏଚ୍ ଲୁକ୍ଅପ୍ ଏବଂ ଭି ଲୁକ୍ଅପ୍ ଫର୍ମୁଲା ବିଷୟରେ ଶିଖିବ। ତାପରେ ତୁମେ କିଛି ଫର୍ମୁଲା ବିଷୟରେ ଅଭ୍ୟାସ କରିବ ତାହା ହେଉଛି ସମ୍, ଇଫ୍, ମିନ୍ ଅର୍ଥାତ୍ ମିନିମମ୍, ମ୍ୟାକ୍ସ ଅର୍ଥାତ୍ ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍, ଟୁଡେ ଏବଂ ଏଣ୍ଡ ଏବଂ ଫାଇଣ୍ଡ ଏବଂ ଶେଷରେ ତୁମେ କଣ୍ଡିସନାଲ ଫର୍ମାଟିଂ ଏବଂ ଫିଲ୍ଟର ଅପସନର ଅଭ୍ୟାସ କରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ତୁମକୁ ଦେଖାଯାଇଥିବା ଭଳି ଟେବୁଲ ତିଆରି କର। ଆସ ଏବେ ଭି ଲୁକ୍ଅପ୍ ବିଷୟରେ ଶିଖିବା। ଯେତେବେଳେ ତୁମେ କୌଣସି ସିଟ୍ରୁ ଗୋଟିଏ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ କଲମର ସୂଚନା ବାହାର କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ ସେତେବେଳେ ତୁମେ ଭି ଲୁକ୍ଅପ୍ ଫର୍ମୁଲାର ବ୍ୟବହାର କରିବ। ଉଦାହରଣ ସ୍ୱରୂପ ଯଦି ଗୋଟିଏ କଲମରେ ରବି ଲେଖାଯାଇଛି ଏବଂ ତୁମେ ରବି ଲେଖାଯାଇଥିବା କଲମର
संपूर्ण सूचना जानिया पई चाहुछ तेबे तुम्हें भी लुकअप फर्मुलार व्यवहार करिवो। आसो एबे एही वीडियो साहाज्य रे भी लुकअप फर्मुला विषय रे सिखिबा। वर्तमान भी लुकअप फर्मुलार व्यवहार करिवा पई प्रथमे तुम्हें इठारे प्रथम सीट रे डाटा को नहीं तुम्हें सीट टू किंबा सीट थ्री रे तुम्हें भी लुकअप फर्मुला को व्यवहार करि परिबो। एबे हमें सीट टू रे भी लुकअप फर्मुला को व्यवहार करी डाटा को बाहर करिबा। एथिपई सीट वन रो ए कॉलम रे थिबा नेम कॉलम को सिलेक्ट करो, ताकू कॉपी करो एवं याकू सीट टू रे नहीं पेस्ट करो, जो भली वीडियो रे देखा जाय छी। यहाँ परे एठारे बी कॉलम रे बी वन सेल को सिलेक्ट करो एवं एथिरे फॉर्मूला पाई प्रथमे इक्वल टू चिन्ह दियो, तापरे एठारे भी लुकअप टाइप करो, तापरे ब्रैकेट आरंभ करो। एबे एठारे सर्च क्राइटेरिया के हिसाब रे एठारे नेम को सिलेक्ट करो, तापरे एरे देबा पाई सीट वन को जाओ एवं जेउ डाटा को तुम्हें बाहर करिया पाई चाहुच ता सिलेक्ट करि परिबो। एबे एठारे तुम्हें संपूर्ण टेबल टी को सिलेक्ट करो, जेउ भली वीडियो रे देखा जाय छी। एहा परे एठार तुम्हें देखि परिबो एठार तुम्हें जो फॉर्मूला व्यवहार करिछ ता एठारे ऊपर देखा जीवो फॉर्मूला बार रे एवं एठारे तळे मध्ये तुम्हें देखि परिबो। यहाँ परे एठारे इंडेक्स दियो गोटे सेमिकोलन दे एठारे इंडेक्स टाइप करो, जो कॉलम तुम्हें चाहुछ जेते नंबर कॉलम तुम्हें चाहुछ, नेम होचे प्रथम कॉलम। एबे एठारे आमे सेल्स वन कॉलम रो डाटा बाहर करिबा, तेनु एठारे दुई टाइप कराइछि कारण आमे दुई नंबर सेल रो डाटा को बाहर करिया पुन जाउछु। एबे तापर एठे सेमिकोलन चिन्ह दियो एवं तापर इठारे सॉर्ट ऑर्डर टाइप करो, इठारे एति पई जीरो टाइप करो जेहेतु आमे सॉर्ट ऑर्डर चेंज करिबा नाही, एवं तापर ब्रैकेट को क्लोज करो। एवं गोटे थोर एंटर बटन को दबाओ, तुम्हें देखि परिबो सीट टू रे एठारे टाइटल हिसाब रे सेल्स वन आसी जाय छी एवं अन्य रो गुड़ी करे किमा अन्य सेल गुड़ी करे डाटा गुड़ी को पाया पई प्रथम यहाँ को सिलेक्ट करो एवं एठारे बिंदु को जाई एठारे तुम्हारा कर्सर को रखी तल को टाण, जो भली वीडियो रे देखा जाय छी, जहाद्वारा तुम्हें देखि पारिबो एठारे अन्य सेल गुड़ी करे मध्यम वैल्यू गुड़ी को आसी जाय छी। एवं जदि तुम्हें किछि अधिक सेल को नौछ तबे सेथिरे कोनसी डाटा आसीबो नाही। जदि तुम्हें सीट वन को जाई एठारे किछि डाटा टाइप करछ ए कॉलम रे, जेंति कि जदि एठारे एच एवं आई टाइप करछ एवं ताहा पई एठारे किछि वैल्यू टाइप करूछ, एबे तुम्हें एही वैल्यू को पाइबा पई प्रथमे एच एवं आई को सिलेक्ट करो एवं ताहा को कॉपी करी तुम्हें एही ठारे सीट टू रे एही ठारे पेस्ट करी परिबो ए कॉलम रे। पेस्ट कले तुम्हें देखि परिबो एते सेल्स वन रे बी कॉलम रे डाटा गुड़ी को ऑटोमेटिक आसी जाउछि। एही भली भाबरे तुम्हें भी लुकअप फर्मुलार व्यवहार करि परिबो। आसो वर्तमान एच लुकअप फर्मुला विषय रे सिखिबा। एच लुकअप को मध्य भी लुकअप भली व्यवहार करा जाए, किंतु पार्थक्य एहा अटे कि तुम्हें एच लुकअप रे कॉलम रो नुहे रो विषय रे डाटा को पाई परिबो। आसो एही वीडियो द्वारा
एच लुकअप विषय रे सिखिबा। वर्तमान एच लुकअप फॉर्मूला रा व्यवहार करबा पई तुमे एठारे सीट 1 रो डाटा को नै परिबो। एच लुकअप रे आमे रो रो डाटा बाहर करि थाउ, तेनु एठारे प्रथम रो को सिलेक्ट कर अर्थात टाइटल रो को सिलेक्ट कर एवं ताकु कॉपी कर। एहाकु तुमे सीट 3 रे नै पेस्ट कर जे भली वीडियो रे देखा जाय छी। एही बोली बाबरे एठारे पेस्ट कर। एहा परे आमे एठारे एच लुकअप फॉर्मूला को व्यवहार करिबा पई एठारे नेम रो तळ सेल को सिलेक्ट कर एवं एठारे फॉर्मूला टाइप कर इक्वल टू एच लुकअप तापरे ब्रैकेट को आरंभ कर तापरे एठारे सर्च क्राइटेरिया को सिलेक्ट कर। सर्च क्राइटेरिया हिसाब रे नेम को सिलेक्ट करो इठारे तापरे सेमी कॉलन दियो तापरे एरे को सिलेक्ट करो अर्थात तुम्हें जो डाटा मध्यनु डाटा को बाहर करिया पई चाहू छ एथि पई सीट 1 को जाओ एवं तुम्हारो डाटा गुड़ी को सिलेक्ट करो जेउं थिरु तुम्हें चाहू थिबा डाटा को बाहर करिया पई चाहू छ। एबे वीडियो रे देखाई दिया बळी संपूर्ण डाटा को सिलेक्ट करो एवं सीट 3 रे इठारे एबे गोटे सेमी कॉलन चिन्ह दियो तापर इठारे इंडेक्स एंटर करो अर्थात तुम्हें जेउ रो रो डाटा को पाइया पई चाहू छ एथि पई सीट 1 को जाई इठारे वर्तमान आमे तृतीय रो अर्थात बी रो रो डाटा को बाहर करिया पई जाउ छु तेनु इठारे टाइप करो 3 कारण तृतीय रो रो आमे डाटा बाहर करिया पई जाउ छु एवं ता परे आउथरे सेमी कॉलन चिन्ह दियो एवं इठारे शॉर्ट ऑर्डर पई इठारे 0 एंटर करो कारण आमे एथिरे कोनोसी शॉर्ट ऑर्डर चेंज करिबा नाही। ता परे ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थरो एंटर बटन को दबाओ। तुमे देखि परिबो इठारे द्वितीय रो रे इठारे बी आसी जाय छी बी लेखा आसी जाय छी। एबे या को सिलेक्ट करो एवं एही बिंदु ठारो तुम्हारा कर्सर रखी डाहाणा को टाणो जेउ भली वीडियो रे देखा जाय छी। यहा द्वारा अन्य सेल गुड़ी करे डाटा गुड़ी को आसी जिवो जेउ भली तुम्हें वीडियो रे देखि पारु छो। एही भली भाबरे तुम्हें एच लुकअप फॉर्मूला रो व्यवहार करि पारिबो। आसो एबे किछि फॉर्मूला गुड़ी करो अभ्यास करिबा जाओ एवं तुम्हें सम किपरी करिबो देखाओ। जदी तुमको किछि असुविधा हेउची तेबे एही वीडियो को देखी सिखो। वर्तमान सम फॉर्मूला रो अभ्यास करिबा पई तुम्हें एठारे सिलेक्ट करो E2 सेल को एवं तापरे इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे SUM टाइप करो तापरे ब्रैकेट को आरंभ करो। एबे जेउ नंबर गुडी को तुम्हें मिसाय पई चाहू छ ताकु सिलेक्ट करो एवं ब्रैकेट को क्लोज करो जेउ भली वीडियो रे देखा जाय छी तापरे गोटे थरो एंटर बटन को दबाओ। तुम आगरे एठारे सम रो वैल्यू आसी जिवो। एबे एहाकु गोटे थरो सिलेक्ट करो एवं एठारे शेषर थिवा बिंदु पाखरे तुमर कर्सर को रखी ताकु तळ को टाण। एहा द्वारा अन्य सेल गुडी करे सम रो वैल्यू आसी जिवो। एही भली भाबरे तुमे सम फॉर्मूला रो व्यवहार करि परिबो। तापरे तुमे इफ फॉर्मूला किपरि व्यवहार करिबो देखाओ। जदी फॉर्मूला व्यवहार करिबा पई किछि असुविधा हेउची तेबे एही वीडियो को देखो। वर्तमान आमे इफ फॉर्मूला रो व्यवहार करिबा। इफ फॉर्मूला रे किछि कंडीशन व्यवहार करा जाय थाए तेनु एठारे टारगेट लेखा जायथिबा कॉलम रे एठारे F2 सेल को सिलेक्ट करो
एवं इठारे फॉर्मूला टाइप कर इक्वल टू आई एफ इफ तापरे ब्रैकेट को आरंभ कर तापरे गोटे नंबर को सिलेक्ट कर इठारे टोटल नंबर को सिलेक्ट कर तापरे कंडीशन लगाओ जदि ई टू सेल ग्रेटर देन गोटे नंबर दियो जो भली वीडियो रे इठारे 195 दिया जाइछि तापरे कंडीशनल वैल्यू टाइप करो सेमी कॉलन दियो एथि पई तापरे एठारे इनवर्टेड कमा मध्य रे कंप्लीटेड लेखो जदि ई टू सेल 195 रो अधिक तेबे कंप्लीटेड अन्यथा एठारे इनवर्टेड कमा दियो एवं एठारे सेमी कॉलन दियो एवं तापरे इनवर्टेड कमा मध्य रे नॉट कंप्लीट लेखो तापरे ब्रैकेट को क्लोज करो अर्थात जदि ई टू सेल 195 रो अधिक तेबे कंप्लीटेड अन्यथा नॉट कंप्लीटेड एबे गोटे थरो एंटर बटन को दबाओ एजा तुम्हें देखि परिवो कंप्लीटेड आसी जाय छी कारण 222 या 195 रो अधिक अटे ई टू सेल 195 रो अधिक अटे एबे अन्य सेल गुड़ी करे समान फॉर्मूला व्यवहार करिबा पई एही सेल को सिलेक्ट कर एवं एही बिंदु रे तुम्हारा कर्सर को रखी तल को टाण जो भली वीडियो रे देखा जाय छी यह द्वारा अन्य सेल गुड़ी करे इफ रो वैल्यू आसी जीवो एही भली भाव रे तुम्हें इफ फॉर्मूला रो अभ्यास करि परिबो। वर्तमान मैक्स फॉर्मूला रो व्यवहार करी तुम्हें जेकोणसी गोटे कॉलम रो मैक्सिमम वैल्यू अर्थात सबुठारो बड़ वैल्यू बाहर करो। पुनर्बार जदि किछि असुविधा हेउची एही वीडियो को देखो। वर्तमान मैक्सिमम फॉर्मूला रो अभ्यास करिबा पई एठारे प्रथमे जी कॉलम को सिलेक्ट करो एवं जी वन सेल ले इठारे मैक्सिमम टाइप करो जो भले वीडियो रे टाइप करा जाय छी यहाँ पर जी टू सेल को सिलेक्ट करो एवं फॉर्मूला पाई प्रथम इठारे इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे एम ए एक्स टाइप करो तापरे ब्रैकेट को आरंभ करो यहाँ पर इठारे ए रो रो थिबा डाटा गुड़ी को सिलेक्ट करो यह मध्य रो मैक्सिमम वैल्यू को बाहर करिवा पाई तापरे ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ यह द्वारा तुम्हे देखि परिबो एठारे जी टू सेल ले मैक्सिमम वैल्यू आसी जाय छी तुम्हे सिलेक्ट करथिबा डाटा गुड़ी को मध्य रो एही भली भाबरे तुम्हे मैक्सिमम वैल्यू पाइवा पाई मैक्सिमम फॉर्मूला को व्यवहार करि परिबो। वर्तमान तुम्हे समस्ते तुम सीट रे कौनसी गोटे सेल ले किपरी डेट अर्थात तारीख लगाई परिबो देखाओ जदि किछि असुविधा हेउची तेबे एही वीडियो देखो। वर्तमान तुम्हारा सीट रे आजिर तारीख इठारे इनसर्ट करिवा पई अर्थात टुडे फॉर्मूला रो व्यवहार करिवा पई एठारे प्रथमे फॉर्मूला टाइप करो या पूर्वरु एठारे प्रथमे टाइप करो डेट जो भली वीडियो रे टाइप करा जाय छी तापरे परवर्ती सेल ले फॉर्मूला पई इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे टू डे टाइप करो टी ओ डी ए वाई ब्रैकेट को आरंभ करो एवं तापरे ब्रैकेट को क्लोज करो एवं गोटे थर एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखि परिबो सेठारे तुम कंप्यूटर रे डेट इनसर्ट हो जाय छी। एबे तुम्हें जेकोणसी गोटे रो रो मिनिमम वैल्यू अर्थात सबुठारु सान वैल्यू को किपरि बाहर करिबो देखाओ जदि तुमको किछि असुविधा हेउची तेबे एही वीडियो को देखि सीख। वर्तमान मिनिमम फॉर्मूला रो अभ्यास करिबा पई एठारे प्रथमे एज कॉलम रे एठारे एच वन सेल रे मिनिमम टाइप करो
या परे एच टू सेल को सिलेक्ट करो एवं इठारे फॉर्मूला पाई प्रथमे इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे एम आई एन मीन टाइप करो तापरे ब्रैकेट को आरंभ करो एबे नंबर गुड़ी को सिलेक्ट करो जो भाई वीडियो रे इठारे प्रथमे ए रोर डाटा गुड़ी को सिलेक्ट करा जाइछि तापरे ब्रैकेट को क्लोज करो एबे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ तुम्हें देखि परिबो ए रोर सिलेक्ट करथिबा नंबर गुड़ी को मध्यरु सबुठारु सानो नंबर एठार आसी जाइछि अर्थात मिनिमम वैल्यू आसी जाइछि एही भली भाबरे तुम्हें मिनिमम फार्मूला को व्यवहार करि परिबो। तापरे तुम्हें समस्ते एंड फार्मूलार व्यवहार करि देखाओ जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो को देखि सिखो। वर्तमान एंड फार्मूलार व्यवहार करिबा पई एठारे प्रथमे तुम्हें आई कॉलम को सिलेक्ट करो एवं इधर टाइप करो ए एन डी एंड एवं आई टू सेल को सिलेक्ट करो तापरे इधर फॉर्मूला पाई इक्वल टू चिन्ह दियो तापरे इधर ए एन डी टाइप करो तापरे ब्रैकेट को आरंभ करो एबे एथेरे दुईटी कंडीशन लगा जाय थाए। प्रथम कंडीशन पाई इधर प्रथमे टोटल वैल्यू को सिलेक्ट करो एवं तापरे ग्रेटर देन चिन्ह दियो जदि ई टू सेल 200 रु अधिक अटे तेबे एथि पई सेमी कोलन दियो तापरे आउ गोटे कंडीशन दियो ई थ्री को सिलेक्ट करो सेल को 252 को तापरे ग्रेटर देन चिन्ह दियो एवं एठारे 250 दियो एबे ब्रैकेट को क्लोज करो तापरे गोटे थर एंटर बटन को दबाओ। तुम्हें देखि परिबो एबे एहार उत्तर ट्रू आसुची कारण दुईटी जाक कंडीशन सठिक अटे। जदि दुईटी कंडीशन सठिक अटे तेबे एहार वैल्यू ट्रू आसिबो एवं जदि कौनसी गोटे भूल अटे तेबे एहार उत्तर फॉल्स आसिबो। जेहेतु एहार दुईटी जाक कंडीशन सठिक अटे तेणु एंड रो वैल्यू ट्रू आसिला। सहीपरि परवर्ती सेल ले फॉर्मूला पाई इक्वल टू चिन्ह दियो आउ थरे ए एन डी टाइप करो तापरे ब्रैकेट को आरंभ करो एबे एठारे कंडीशन दबा पाई एठारे ई टू सेल को सिलेक्ट करो तापरे एठारे कंडीशन दियो अर्थात ग्रेटर देन चिन्ह दियो तापरे एठा गोटे वैल्यू टाइप करो 200 टाइप करो तापरे सेमी कोलन दियो एवं ई थ्री सेल को सिलेक्ट करो एवं एठारे कंडीशन पाई लेस देन चिन्ह दियो तापरे 250 टाइप करो एबे ब्रैकेट को क्लोज करो एबे प्रथम कंडीशन टी तुम्हें देखि परिबो सठिक अटे एवं द्वितीय कंडीशन टी भूल अटे तेणु एहार उत्तर फॉल्स आसिला। एबे एठा देखि परिबो ई टू सेल 200 रु अधिक अटे किंतु ई थ्री सेल 250 रु कम नुहे अधिक अटे तेणु जेहेतु गोटे भूल अटे तेणु एंड रो उत्तर फॉल्स आसिला। वर्तमान तुम्हें टेबल रे कंडीशनल फॉर्मेटिंग को व्यवहार करो। जदि तुमको कंडीशनल फॉर्मेटिंग को व्यवहार करिबा पई किछि असुविधा हेउछि तेबे एही वीडियो रो सहाय्य नियो। वर्तमान कंडीशनल फॉर्मेटिंग रो व्यवहार करिबा पई प्रथमे तुम्हें तुम्हार टेबल किंबा डाटा को सिलेक्ट करो जेउथे तुम्हें कंडीशनल फॉर्मेटिंग को व्यवहार करिया पई चाहुछ। एबे वीडियो रे देखाइत बळी एभली भाव में तुम्हें तुम डाटा को सिलेक्ट करो संपूर्ण डाटा को या परे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को फॉर्मेट ऑप्शन को नहीं गोटे थर क्लिक करो। या परे एठारे थिबा
कंडीशनल फॉर्मेटिंग ऑप्शन पाख को तुम्हारा कर्सर नियो एवं गोटे थर क्लिक कर तुम आगे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एथिरे तुम्हें देखि परिबो तीन प्रकार कंडीशन रही। कंडीशन वन रे तुम्हें इधर टाइप कर सेल वैल्यू इज अर्थात जदि सेल वैल्यू एठार तुम्हें कंडीशन दे पार जदि ग्रेटर देन एवं यार गोटे वैल्यू टाइप कर गोटे नंबर टाइप कर 85 एठे टाइप कर जदि सेल वैल्यू 85 रु अधिक अटे 85 रु अधिक अटे तेबे सेल स्टाइल यठार तुम्हें गोटे स्टाइल सिलेक्ट कर पारिबो अनटाइटल्ड 1 अर्थात जदि सेल वैल्यू 85 रु अधिक रहउची तेबे सेल रो स्टाइल अनटाइटल्ड 1 परि हेबो। एबे कंडीशन 2 को सिलेक्ट करो एवं एठारे आउटे कंडीशन लगाओ जदि सेल वैल्यू लेस देन एवं एठारे वैल्यू टाइप करो 85 जदि सेल वैल्यू 85 रु कम अटे तेबे सेल स्टाइल एठारे अनटाइटल्ड 2 को सिलेक्ट करो। यहाँ परे तुम्हें कंडीशन 3 को सिलेक्ट करो एवं सेल वैल्यू को इक्वल टू रख अर्थात समान रख एवं एठार वैल्यू टाइप कर 85 एवं सेल स्टाइल को डिफॉल्ट रख अर्थात जदि सेल वैल्यू 85 सहित समान अटे तेबे सेल स्टाइल समान रहिबो। यहाँ परे गोटे थर ओके बटन को प्रेस कर एहा द्वारा तुम्हें देइथिबा कंडीशन एवं करथिबा फॉर्मेटिंग अनुजाई तुम्हें देखि परिबो तुम्हार डाटा गुड़िक जो गुड़िक 85 रु अधिक अटे वैल्यू ता लाल कलर आसी जाइछि जो गुड़िक 85 रु कम तहार चारिपाखरे बॉर्डर आसी जाइछि एवं जो गुड़िक 85 सह समान अटे ता पूर्व भली समान अछि सेथिरे कोनसी परिवर्तन होइ नै। एहिभली भावरे तुम्हें कंडीशनल फॉर्मेटिंग ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो। तापरे जेकोणसी गोटे कलम रे फिल्टर को लगाई देखाओ जदि एहा करिबा पई किछि असुविधा हेउची तेबे एही वीडियो को देखी सिखो। वर्तमान फिल्टर ऑप्शन रो व्यवहार करिबा पई तुम्हें तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को नहीं एठारे प्रथम रो को सिलेक्ट करो एठारे नेम कॉलम पाखरे तुम्हारा कर्सर रखी तापरे तुम्हारा कर्सर किंबा पॉइंटर को डाटा मेनू को नहीं गोटे थर क्लिक करो तापरे फिल्टर ऑप्शन को जाई एठारे ऑटो फिल्टर ऑप्शन को गोटे थर क्लिक करो। यह द्वारा तुम्हें देखि पारिबो प्रथम रो सबु सेल रे फिल्टर पई ड्रॉप डाउन बॉक्स आसी जाइछि जदि तुम एठारे प्रथम सेल रे ड्रॉप डाउन आइकन को क्लिक करूछ तेबे एठारे इनफॉरमेशन चेक करि परिबो एवं एहा मध्यम जे कोनसी गोटे जदि तुम इनफॉरमेशन को क्लिक करूछ ता संबंध रे डाटा को तुम तुमरा सीट रे पाई परिबो। जदि एठारे ड्रॉप डाउन आइकन रु तुम एठारे टॉप 10 को सिलेक्ट करूछ तेबे एठारे ता संबंध रे डाटा को पाई परिबो। सही भली जदि एठारे ऑल ऑप्शन को क्लिक करूछ तेबे संपूर्ण डाटा को पाई परिबो। एही भली भाबरे तुम्हें फिल्टर ऑप्शन रो व्यवहार करि परिबो। वर्तमान तुम्हें तुम्हारो फाइल को पीडीएफ रे कन्वर्ट करो एवं तापरे तुम्हारो फाइल को सेव करो एवं तापरे तुम्हारो फाइल को बंद करो एवं तुम्हारो कंप्यूटर को बंद करो। आजिरो क्लास रे तुम्हें किछि फॉर्मूलार अभ्यास करिलो जेमिति कि सम इफ मैक्स मीन टुडे एवं फाइंड एवं तुम्हें कंडीशनल फॉर्मेटिंग एवं फिल्टर ऑप्शन रो अभ्यास कलो एवं तुम्हें वी लुकअप एवं एच लुकअप विषय मध्य सिखिलो। कंप्यूटर शिक्षा को
सहयोग करिछंती।